Oh my god. जी अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है आप सबका। वेलकम बैक इनटू माय न्यू व्लॉग। और आज जो हमने काम करना है यार वो ये है कि मैंने ना वो ऑर्डर किया था टर्बो विज़ल, नहीं कौन सी होती गाड़ियों के पीछे लेके टर्बो वाली, जिससे वो टर्बो साउंड निकलता है। काफ़ी सुना उससे कि आवाज़ चेंज हो जाती है ये वो। तो एक्चुअली ना बात यह है कि ये गाड़ी ना मेरी डेली यूज़ में है, इसको रोज़ चलाता हूँ मैं। तो अगर डेली यूज़ की गाड़ी के ऊपर आप वो लगा लो ना एग्जॉस्ट या स्ट्रेट पाइपिंग, तो यार वो ना मेरा थोड़ा सा एक हेडेक बन जाता है। जब आपने लॉन्ग पे जाना हो तो शोर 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 सर दर्द होना शुरू हो जाता है। पहली फुर्सत में निकल। तो इसलिए हम ना अभी एग्जॉस्ट को ड्रॉप किया हुआ है। मे बी इन फ्यूचर लगवाएंगे, ज़रूर लगवाएंगे, लेकिन अभी एग्जॉस्ट हमने ड्रॉप किया हुआ है। तो उसका एक बेहतरीन हल जो मैंने निकाला वो टर्बो विसल थी एक, वो मैंने मंगवाई है। और यहाँ हो सकता है इंशाल्लाह करीब हम कट ऑफ लगवा लें बीच में। कट ऑफ लगवाएंगे, एग्जॉस्ट नहीं लगवाना, कट ऑफ लगवाएंगे। तो उससे पहले मैंने वो टर्बो विज़ल मंगवाई, वो मैं आपको दिखाता हूँ। लेट्स गो। मैंने एक ये अडॉप्टर मंगवाया था चार्जिंग के लिए, और एक ये टर्बो विज़ल जो उनसी होती है ये। तो इसको तो भी मैं रखूँ ना। नाइस। अच्छा, तो ये है यार इसकी विज़ल। अब ये लगती है यहाँ पे कुछ इस तरह से। ये देखो, यहाँ से हम इसका ये वाला पेज खोल लेंगे। पहले इधर को खुलना है, इसमें ऐसे खुलना है। ये देखो, ये हमने पेज खोल के, जो पेज खोल लिया ना, पेज खोल के इसको हमने बस जस्ट ऐसे लगा देना। अभी तक मैंने खुद नहीं ट्राई किया, मैं आपके साथ अपना होनेस्ट रिव्यू शेयर करना चाह रहा हूँ। तो ये खोल के एंड ये लग गया। ये लो, ये फुल अंदर जाके यहाँ से पेज टाइट कर देना। लेकिन मैं पहले आपको इसकी बिफोर का साउंड सुनाता हूँ कि गाड़ी का कैसा साउंड और ये लगाने के बाद कैसा हो गया। ठीक है, बिल्कुल होनेस्ट रिव्यू दूंगा। अगर ये चीज़ अच्छी हुई तो इसकी हम पॉजिटिव बातें करेंगे, अगर ये चीज़ गलत हुई तो वो भी मैं आपको बता दूंगा। दोनों चीज़ें आई हैं पैकेज में थी 1+1। ये मुझे मिली थी इसमें 2300 में। तो ये आप लोग देख लें। ये है मेरा ख्याल आई थिंक होगी कोई 1500-1600 की, शायद इससे ऊपर नहीं है। लेकिन आपने ट्राई करना तो कर लें। अगर आपने ट्राई करनी होगी तो आप कर लें। ये कौन सी कोई एक्सपेंसिव चीज़ है, तो ऑर्डर करें, लगा के चेक कर लें। अगर आपको अच्छी लगे तो लगा लें, नहीं तो मैं आपके साथ अपना रिव्यू तो शेयर कर ही रहा हूँ। तो फिर आपको जिस तरह अच्छा लगे वैसे आप कर लें। अभी मैं आपको इसकी बिफोर का साउंड सुनाता हूँ ना, फिर आपको पता चल जाएगा कि एक चीज़ किस तरह की है, लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। मैं आपके साथ अपना भी रिव्यू शेयर कर दूँगा, बाकी आपकी आगे जैसे मर्ज़ी होगी वैसे आप कर लीजिएगा। तो चलें फिर अब हम इसका साउंड सुनते हैं। मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। अब हम लगा के देखते हैं आफ्टर का क्या साउंड निकलता है। जी तो गाइस, आप लोगों ने सुन ली आवाज़। इंतहाई कोई थर्ड क्लास आवाज़ है, बस सीटियाँ मारी है गाड़ी ऐसे जैसे वो नीचे से, अगर आपको पता हो तो नीचे से जब ढोलकी की रपटे नहीं ख़राब हो जाती तो ना वो ढोलकी नीचे से बजती है वो टक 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 टक। वो यहाँ भी हल्का सा कहीं पे नीचे गाड़ी रगड़ने से राख हो जाए ना, तो ऐसी घटिया आवाज़ें निकलती हैं वो सीटी वाली। तो ये लगा के सिटी वाली आवाज़ें हैं। वो टर्बो विज़ल है, वैसे सिटी मारनी चाहिए लेकिन बड़ी थर्ड क्लास सिटी है। तो आई थिंक ये बिल्कुल फारिग है, कोई इसका यूज़ नहीं है, बिल्कुल घटिया चीज़ है। तो सबके बाद माई होनेस्ट रिव्यू। टाटा फेंक दिया मैंने बाहर, खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए आप सिनेमैटिक एंजॉय करें।